सो है गाइस, आपके पास अगर Realme 15 5G मोबाइल है और आप लोग अपने मोबाइल में रिंगटोन को चेंज करके अपनी मनपसंद रिंगटोन को लगाना चाहते हो, उसको सेट करना चाहते हो तो कैसे लगाया जाता है। इसके लिए सिंपल से यहाँ पर आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे तरफ यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा एक ऑप्शन साउंड वाइब्रेशन का। इसी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पास आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ पास आपको देखने के लिए मिलेगा एक ऑप्शन रिंग टोन का। इसी रिंग टोन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पास आप लोग क्लासिक पर क्लिक करके जितने भी आपके मोबाइल में रिंग टोन होंगी आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। जिस रिंग टोन को आप लोग लगाना चाहते हो लगा सकते हो, लेकिन हमको मोबाइल की रिंग टोन को नहीं लगाना है, हमको अपने मनपसंद रिंग टोन को लगाना है। तो आपको बैक आ जाना है और यहाँ पास आपको देखने के लिए मिलेगा ऑन दिस डिवाइस। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपके मोबाइल में जो भी गाना म्यूजिक है इसमें से आप लोग रिंगटोन को लगा सकते हैं, सेट कर सकते हैं। इस बात पे तो एक लाइक बनता है और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।